एक दिन चंचल तोता और दादी मिलकर अपने आंगन में एक गुलाब का पौधा लगाते हैं। दोनों हर रोज मिलकर उसे पानी देते हैं और उससे बातें करते हैं। कुछ महीनों में वह गुलाब का पौधा एक सुंदर बगीचे में बदल जाता है, जहां तरह तरह के रंग बिरंगे फूल खिलते हैं। दादी और तोता मिलकर उन फूलों से गुलाब जल बनाते हैं और गांव भर में बांटते हैं। लेकिन एक दिन एक लालची सुअर आता है और पूरा बगीचा खोद डालता है। दादी और तोता बहुत दुखी हो जाते हैं और रोने लगते हैं, क्योंकि किसी ने अभी तक लाइक, सब्सक्राइब और शेयर नहीं किया।